मैं हूं शाहिदा और आप देख रहे हैं न्यूज़ ग्रिल। देश दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। क्रिकेट की दुनिया के बेताज बादशाह रह चुके सचिन तेंदुलकर क्रिकेट के साजो सामान बनाने वाली ऑस्ट्रेलिया की स्पोर्टन कंपनी पर हाल ही में मुकदमा दायर किया है। सचिन का इल्जाम है कि उनकी फोटो अपने प्रोडक्ट पर इस कंपनी ने लगाकर उन्हें इस्तेमाल कर रही है, जबकि उनकी डील $20 लाख में हुई थी। उसका भुगतान अभी तक कंपनी ने नहीं किया है। खबरों की माने तो सचिन ने ये मुकदमा 5 जून फेडरल कोर्ट में दायर किया है। आपको बता दें, इस कंपनी का पूरा नाम स्पोर्टन स्पोर्ट्स इंटरनेशनल है और ये सिडनी में है। सचिन के मुताबिक कंपनी ने सचिन को इसके लिए पेमेंट करने के लिए कहा था, जिसके बाद सचिन इस कंपनी के कई इवेंट्स का हिस्सा भी रहे, लेकिन कंपनी ने बिना पेमेंट किए उनके फोटो और नाम का इस्तेमाल किया है। हालांकि इस मामले में न्यूज़ एजेंसी ने भी कंपनी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर से कई सवाल भी किए, लेकिन इस पर अभी तक उनका कोई जवाब नहीं आया है। ये तो सभी जानते हैं, सचिन तेंदुलकर एक ऐसा नाम है जो क्रिकेट की दुनिया में चैंपियन कहा जाता है और उनका नाम दुनिया में काफ़ी मशहूर भी है। सचिन ने इंटरनेशनल क्रिकेट में तकरीबन 34,000 से भी ज़्यादा रन बनाए हैं। यही नहीं, उन्होंने शतकों पर शतक भी बनाया है। उनका 24 साल का क्रिकेट करियर 2012 में जाकर खत्म हुआ था और जिसके बाद ऑस्ट्रेलिया ने उनको अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान में से एक ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया का मानद मेंबर भी बनाया था। तो ऐसे ही देश दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।